Now, this is actually a question from April 21 M test paper. Okay, 21 April, April 21 mock test paper में से ये है. Yeah, चलो पढ़ो. City Clap Limited is in the business of providing housekeeping. I said April 21 MT mock test paper. Okay, there is a proposal before the company to purchase a mechanized cleaning system for a sum of 40 lakh rupees. So, you can purchase a mechanized system. A present system of the company is to use manual labor for cleaning. So, company is planning to shift from manual labor to mechanized system machine. Okay, this is a question on cost saving. This is a question on cost. The question on cost saving. We have done question on cost saving, right? Hello. Now, next. Propose mechanized system. Mechanized system. Then cost is 40 lakhs. Life of the machine 7 years. Depreciation straight line basis and operating cost per annum. This is per annum cost. Okay, manual labor. Manual labor 350% present system, and the cost of manual labor is 15,000 per person per annum. So this is the cost per annum which we are incurring. So if you go for this mechanized system, what will happen? There will be saving. There will be saving in this cost. Yes or no? There will be saving in this cost. So we are going to save this. Remember I told you, hum log 10 rupiah save karenge, to 2 rupiah kharcha bhi hoega. 10 rupiah save karenge, to 2 rupiah kharcha bhi hoega, to 8 rupiah save hoega. Yaad hai? Vaisa hi hai. So this is a question on cost saving. Paisa wala samay. Company has an after tax cost of funds 10% per annum. Applicable tax rate 50%. 10% पे डिस्काउंट करोगे, देखो तुमको डिस्काउंटिंग फैक्टर दिया हुआ. ओके, सो आर रिक्वायर्ड टू डिटरमाइन वेदर इट इज एडवाइजेबल टू परचेज द मैकेनाइज क्लीनिंग सिस्टम टू योर रिकमेंडिंग. तब हम मैनुअल वर्कर्स जो काम कर रहे हैं उनको हटाकर ये मैकेनाइज सिस्टम में आए कि नहीं, दैट इज अ क्वेश्चन. दैट इज अ क्वेश्चन. बराबर है, चलो स्टार्ट करते हैं. ओके, तो दिस इज क्वेश्चन नंबर 4 or book, whatever, right? 21 mock test paper. Question on cost saving. So first of all, outflow, write down cost of, it is given cost of machine 40 lakh. Cost of 40 lakh. This payment you are going to make today only. Okay, this payment you are going to make today only. So this is already present value of cash out to year zero. ये खर्चा कब करने वाले हो? अभी करने वाले हो ना, starting में ही करने वाले हो. पर outflow. This is year zero only. Year zero पे ही हम लोग. बराबर है? चलो inflow करते हैं. Inflow में सबसे पहले तो कितना साल है? 7 साल. क्या हर साल का amount अलग है? नहीं, हर साल का amount तो same ही है. हर साल का अमाउंट सेम है, राइट? 127. अच्छा, स्क्रैप दिया है क्या? देखो जरा, सैलवेज है क्वेश्चन? हैव स्क्रैप? स्क्रैप देखो मुझे, स्क्रैप है क्वेश्चन? नहीं है क्वेश्चन में, स्क्रैप नहीं है. हाँ, मुझे तो नहीं दिख रहा है. नो स्क्रैप, फाइन. चलो नो स्क्रैप. कैश इनफ्लो कैलकुलेट करते हैं. डिस्काउंटेड कैश इनफ्लो 10% पर डिस्काउंट करेंगे. This will be your P. ये तुम लोग year zero. वो क्या करना है? सिर्फ cash inflow calculate करना है. Simple. Simple question है. चलो calculation of cash in. Calculation cash. Okay. कौन से type का sum है ये? Savings. 10 रुपया save करो, 2 रुपया खर्चा करो, 8 रुपया save करो. पैसे वाला है तो savings वाला है, तो lie down. टू
due to what? Presently, what you are paying, company is paying presently, see present system, company is paying labor cost 350%, 15,000 per person per annum. Okay, so due to decrease in labor cost, this is the saving. How much? 350% into 15,000 per person per annum. How much is this? Follow? चलो बताओ कितना आ रहा है ये 350 into बराबर ना 50 ना रहे सर बोलते जब फटाफट आंसर आता है 2,50,000 ये पर एनम है ये पर एनम राइट डाउन पर एनम ये पर एनम है 2,50,000 माइनस कुछ खर्चा है ये सेव हो रहा है तो खर्चा भी हो रहा है हमारा क्या खर्चा हो रहा है क्या खर्चा हो रहा है ऑपरेटिंग कॉस्ट ये पर एनम खर्चा है देखो 20 लाख का खर्चा हो रहा है बराबर है अच्छा डेप्रिसिएशन बाद में लिखेंगे खाली एक ही खर्चा दिख रहा है अभी तो चलो लिखो लेस ऑपरेटिंग कॉस्ट ऑफ अमाउंट है करेक्ट डेप्रिसिएशन अभी लिखना बाकी है डेप्री एंड टैक्स तो कितना आएगा लेस डेप्रीस क्या कॉस्ट है कॉस्ट क्या है कॉस्ट कितना है मशीन का 40 लाख माइनस स्क्रैप नहीं है माइनस स्क्रैप नहीं है लेकिन उसने ना 15% कुछ बोला है तो 15% लेना पड़ेगा तुमको लास्ट ईयर में कितना स्क्रैप मिलेगा यानी तो वी आर गोइंग टू टेक 15% एंड देखो माइनस स्क्रैप डिवाइड बाय नंबर ऑफ इयर्स मत करो 15% लिखा है देखो टेल मी 15% डेप्रिसिएशन कितना आएगा हैव टू टेक 15% ऑफ 40 लाख हाउ मच ये मिला तुमको नेट प्रॉफिट टैक्स है ना आएगा चलो 30 - 6 = 20 - 50 माइनस टैक्स रेट देखो चेक करो टैक्स कितना है 50% है टैक्स दैट विल बी 25,000 राइट 25,000 आएगा ये तुम्हारा नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स डेप्रिसिएशन वापस ऐड कर दो चलो डेप्रिसिएशन 6 लाख रुपया वापस ऐड कर दो आएगा तुमको 19,25,000 आ रहा है तो कैश इनफ्लो पर एनम करेक्ट दिस इज द कैश इनफ्लो पर एनम दैट्स इट और कुछ क्वेश्चन में दिख नहीं रहे स्क्रैप के बारे में कुछ लिखा नहीं है सो वी आर इग्नोरिंग चलो 19,25,000 पर एनम आएगा एंड क्यूमुलेटिव डिस्काउंटिंग फैक्टर तुमको दिया है क्या देखो क्यूमुलेटिव डिस्काउंटिंग फैक्टर टेक्सबुक में देखो इधर ये दिया है ना इसका टोटल ऐसे अलग से नहीं दिया है लेकिन तुमको इसको टोटल करना पड़ेगा ऐड अप ऐड करके बोलो कितना आ रहा है कौन 7 ईयर्स का कैलसी पे ऐड करो जो दिया है वो ऐड करना 4.867 आता है बराबर है चलो 4.867 है तो 4.867 में यहां लिखता हूं करो मल्टीप्लाई तो 4.867 करो मल्टीप्लाई टैक्स 68,975 बराबर है राइट करेक्ट है चलो 93,65,93,68,005 दिस इज योर पीवी बराबर है हमारा एनपीवी क्या आता है पीसीआई माइनस पीवी चेक करो चलो पीसीआई माइनस पीवी 93,68,970 माइनस तुम्हारा पीवीसीओ कितना था 40 लाख था बराबर है तो 53,60,000 बराबर है 53,68,975 आ रहा है
बराबर। चलो तो हमारा एडवाइस क्या होगा, मैं क्या पूछा है क्वेश्चन, देखो पढ़ो क्वेश्चन में क्या पूछा है। यू आर रिक्वायर्ड टू डिटरमाइन वेदर इट इज एडवाइजेबल टू परचेज, यस राइट राइट राइट, एज एनपीवी इज पॉजिटिव, एज एनपीवी इज पॉजिटिव, एज एनपीवी इज पॉजिटिव इट इज एडवाइजेबल टू परचेज, इट इज एडवाइजेबल टू परचेज, एज एनपीवी इज पॉजिटिव इट इज एडवाइजेबल टू द मैकेनाइज्ड, एज एनपीवी इज नेगेटिव सॉरी पॉजिटिव इज एडवाइजेबल टू परचेज मैकेनाइज्ड। चलो अभी ये क्वेश्चन लेते हैं, ये क्वेश्चन है तुम्हारे मई 2021 का आरटीपी, मई 2021 का आरटीपी द क्वेश्चन फ्रॉम मई 2020। चलो रीड, जनरल मैनेजर ऑफ मेरी लिमिटेड, जनरल मैनेजर ऑफ मेरी लिमिटेड is considering the replacement of 5-year-old equipment. 5-year-old equipment, company has to incur excessive maintenance cost of the equipment. The equipment has 0 WD, 0 WD. It can be modernized at a cost of 1,40,000. Okay. So, पहले तो क्या लिखा है? It is considering replacement. It is considering replacement of a 5-year-old equipment. Company has to incur excessive maintenance cost of the equipment has a 0 WDV. It can be modernized. मतलब पुराने मशीन का WDV zero है. पुराने मशीन का WDV zero है. It can be modernized at a cost of 1,40,000. Enhancing its economic life of 5 years. तो मशीन को कंटिन्यू कर सकते हैं, बराबर है, कंसिडरिंग रिप्लेसमेंट ऑफ अ 5-year-old इक्विपमेंट, लेकिन अगर हमने उसको इक्विपमेंट को एनहेंस किया, मतलब उसको प्रॉपरली कुछ खर्चा किया उसमें, कितना खर्चा, 1,40,000 मॉडर्नाइज किया उसको, देन 1,40,000, 5 साल और चलेगा ये, द इक्विपमेंट कुड बी सोल्ड फॉर 30,000 आफ्टर 5 ईयर्स। ओके नाउ इक्विपमेंट कुड बी सोल्ड फॉर 30,000 आफ्टर 5 ईयर्स, ये सैलवेज है, अगर तुमने प्लांट को मॉडर्नाइज किया, इक्विपमेंट को मॉडर्नाइज किया तो 5 साल चल सकते हैं और हमको 30,000 मिलेगा। मॉडर्नाइजेशन वुड हेल्प इन मटीरियल हैंडलिंग एंड रिड्यूसिंग द लेबर कॉस्ट एंड रिपेयर कॉस्ट। कंपनी हैज अनदर ऑल्टरनेटिव टू बाय अ न्यू मशीन एट अ कॉस्ट ऑफ 3,50,000 द इकोनॉमिक लाइफ ऑफ 5 ईयर्स, सैलवेज वैल्यू 60,000। मतलब जो एग्जिस्टिंग प्लांट है उसको मॉडर्नाइज कर सकते हैं, एक ऑप्शन है। दूसरा है कि तुम नया प्लांट खरीदो, नया ही खरीद लो, तो नया खरीदेंगे तो 3,50,000 का नया इक्विपमेंट है, सैलवेज वैल्यू उसका 60,000 है। द न्यू मशीन इज एक्सपेक्टेड टू बी मोर एफिशियंट इन रिड्यूसिंग द कॉस्ट ऑफ मटीरियल हैंडलिंग, ओके, लेबर मेंटेनेंस एंड रिपेयर। आगे बढ़ते हैं, एनुअल कॉस्ट आर एस फॉलोस, एग्जिस्टिंग इक्विपमेंट मॉडर्नाइजेशन न्यू मशीन। देखो अभी जो मशीन है ना, अभी जो मशीन चल रहा है वो चल सकता है, वो चल सकता है, तो उसका खर्चा कितना है, ये देखो ये खर्चा है, को मॉडर्नाइज किया तो खर्चा कम हो रहा है, ठीक है, सुपरविजन लेबर चार्ज कम हो रहा है, पावर का खर्चा कम हो रहा है, और नया मशीन का खर्चा ये है, नए मशीन का खर्चा तुम्हारा ये है, ठीक है। अज्यूमिंग टैक्स रेट ऑफ 50%, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न 10%, शुड द कंपनी मॉडर्नाइज द इक्विपमेंट और बाय अ न्यू इक्विपमेंट। ओके, मतलब कंपनी को कुछ ना कुछ तो करना ही है, मतलब या तो पुराने मशीन को मॉडर्नाइज करना है या पुराने मशीन को हटाकर नया मशीन खरीदना है। पुराना मशीन चल सकता है, देखो ना ये खर्चे का मतलब क्या है, ये खर्चे का मतलब क्या है, पुराना मशीन चल सकता है, तो हमारे लिए एक्चुअली तीन ऑप्शन हो जाते हैं, तीन ऑप्शन, हम लोग तीन ऑप्शन कंसिडर करेंगे। नंबर वन, पुराना मशीन कंटिन्यू करो, नंबर टू मॉडर्नाइज करो, एंड नंबर थ्री नया मशीन खरीदो। तो एक बात तो कंफर्म है,
कि पुराने मशीन को कंटिन्यू करना तो कंपनी नहीं चाहते हैं, लेकिन हम लोग अभी क्या करते हैं तीनों का, तुम देखो पहले सबसे पहले कैश इनफ्लो कहाँ दिया है तुमको, तुमको कैश इनफ्लो दिया ही नहीं है, सी क्वेश्चन में कैश इनफ्लो नहीं है, समझो जरा। तो वो पी वी सी ओ वाला समय वाला, वो पी वी सी ओ वाला समय आउटफ्लो वाला समय, वो कैश इनफ्लो नहीं दिया है, देखो अंडरस्टैंडिंग, यू आर नॉट गिवन। तो हम लोग क्या करते हैं तीन पी वी सी ओ निकालते हैं, किसका तीन का, चलो पुराना मशीन कंटिन्यू करेंगे तो खर्चा कितना, मॉडर्नाइज किया तो पी वी सी ओ कितना, और न्यू मशीन तो पी वी सी ओ कितना, ये तीन फाइंड करते हैं, बाद में हम उसका डिफरेंस निकाल के चेक करेंगे कि मॉडर्नाइजेशन में फ़ायदा हो रहा है कि न्यू मशीन में फ़ायदा हो रहा है। आई रिपीट, एग्जिस्टिंग मशीन को कंटिन्यू कर सकते हैं, कर सकते हैं, तो उसका भी पी वी सी ओ निकालते हैं, तो तीनों केस का हम लोग पी वी सी ओ निकालते हैं। चलो कंटिन्यू एग्जिस्टिंग मशीन को कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं पी वी सी ओ कितना है, मॉडर्नाइजेशन करते हैं देखते हैं पी वी सी ओ कितना, और न्यू मशीन का पी वी सी ओ, सबका पी वी सी ओ निकालते हैं, और जिधर पी वी सी ओ कम होएगा, जिधर पी वी सी ओ कम होएगा, जिस मॉडर्नाइजेशन में खर्चा कम आ रहा है कि न्यू इक्विपमेंट में कम आ रहा है, कि एग्जिस्टिंग को कंटिन्यू करने में तो कम आएगा ही नहीं, क्योंकि खर्चा बहुत दिख रहा है, देखो ना 1,20,000 बहुत ज़्यादा खर्चा है, एक बात तो कन्फर्म है कि ये तो फायदेमंद है ही नहीं, लेकिन हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा तीन, ठीक है। तो चलो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिया है वो लेंगे हम लोग, तो दिया है वो लेना, बराबर स्टार्ट करें, राइट जस्ट राइट अ सेंटेंस, राइट, ओवर ईयर वी हैव थ्री ऑप्शन, ओवर ईयर वी हैव थ्री ऑप्शन, ओवर ईयर वी हैव थ्री ऑप्शन, नंबर वन टू कंटिन्यू विद द एग्जिस्टिंग मशीन, एक्चुअली वो ऑप्शन है ही नहीं क्योंकि उसने पूछा है इनडायरेक्टली, देखो क्या बोला है, अपने कैलकुलेशन के लिए वो ऑप्शन है, किंतु वैसे देखोगे ना, शुड द कंपनी मॉडर्नाइज द इक्विपमेंट और बाय, ये दो में से एक करना है, तो एग्जिस्टिंग मशीन को कंटिन्यू करना इज एक्चुअली नॉट एन ऑप्शन, लेकिन अपने कैलकुलेशन के लिए वो ऑप्शन है, ऑप्शन वन राइट डाउन, टू कंटिन्यू विद द एग्जिस्टिंग मशीन, नंबर टू टू मॉडर्नाइज द इक्विपमेंट, एंड नंबर थ्री टू बाय द न्यू मशीन, बाय द न्यू मशीन, बराबर है। चलो तो तीनों का कैलकुलेशन करते हैं, पहले हम लोग क्या करते हैं, अगर मैं पुराने इक्विपमेंट को कंटिन्यू करता हूँ, ओके तो एक काम करते हैं, पुराने इक्विपमेंट का बाद में करते हैं, पहले हम लोग ना ये करते हैं, बाइंग अ न्यू मशीन वाला ऑप्शन करते हैं, ऑप्शन थ्री, तो अपना वो रिवाइज हो जाएगा जो पहले किया था, उसके बाद हम लोग, दिस इज अ क्वेश्चन फ्रॉम आर टी, ओके चलो ऑप्शन थ्री पहले करते हैं, क्या फर्क पड़ता है, ऑप्शन आपको हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए रिवाइज करने के लिए मैं कर रहा हूँ, ऑप्शन थ्री क्या, बाय अगर मैं नया मशीन खरीदता हूँ, देखो मुझे पी वी सी ओ फाइंड करना है, कैश इनफ्लो नहीं, आई कैन नॉट फाइंड आउट एन पी वी, आई कैन नॉट फाइंड आउट एन पी वी, ठीक है। चलो सबसे पहले पॉइंट नंबर वन, व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ द मशीन, आउटफ्लो लिखना है हमको, आउटफ्लो, व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ द मशीन, बोलो मशीन का कॉस्ट कितना है, नए मशीन का कॉस्ट कितना है, नए मशीन का कॉस्ट कितना है, 3.5 लाख, 3,50,000, बराबर है, 3,50,000 इज द कॉस्ट ऑफ द न्यू मशीन, क्या इसको डिस्काउंट करने की जरूरत है, नहीं, तुम लोग ऑलरेडी ईयर जीरो पे, ये खर्चा आज ही होने वाला है, इसको डिस्काउंट करने की जरूरत नहीं है, इसको डिस्काउंट करने की जरूरत नहीं। चलो नेक्स्ट, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एनुअल मेंटेनेंस, व्हाट इज, दीज आर टोटल कॉस्ट, सो व्हाट आई शुड राइट, तो विल राइट द टोटल ऑफकोर्स, ये लिखेंगे हम, अलग अलग क्यों लिखेंगे, न्यू मशीन का यही लिखेंगे डायरेक्टली, अलग अलग नहीं करेंगे, तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एक्सपेंसेस लिखता हूँ मैं, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एक्सपेंस, ठीक है। चलो ईयर कितना साल है, देखो जरा साल कितना है, ऑफ ईयर्स कितना, ऑफ ईयर्स तो 5 साल है, 5 ईयर्स इधर भी लिखा है, चलो ईयर 1, 2, 5 एक्सपेंसेस,
है, एक्सपेंसेस कितना है इसका, नए मशीन का एक्सपेंसेस देखो कितना है, नए मशीन का एक्सपेंस 39,500 है, बराबर है 39। चलो इसको डिस्काउंट करते हैं, डिस्काउंट करेंगे कितने साल का, 5 साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर तुमको दिया है, दिया है उसका टोटल करो, जो दिया है उसका टोटल करो, चलो बताओ कितना आता है 5 साल का, जो दिया है उसका टोटल करो, बोलो 3 पॉइंट कुछ आ रहा है, 10% है ना, हाँ 10%, बोलो कितना आ रहा है, 0.791 आता है कि 79 आता है, सिर्फ एग्जैक्ट जो आता है बताओ, उसका टोटल करके जो आ रहा है ना वही हम लिखेंगे, 0.790 जो टोटल है वो लिखो, चलो तो ये आएगा तुम्हारा डिस्काउंटेड एक्सपेंस, बोलो करो मल्टीप्लाई करो, टेल मी 39,500 बाय 3.79 149 149 आ गया तुम्हारा खर्चा 140। ईयर जीरो पर आ गए, हाँ ये ईयर जीरो काउंट किया ना हमने, अच्छा फिर क्या था उसके अंदर याद करो, फिर हम लोग ने क्या किया था, टैक्स बेनिफिट लिया था, याद करो टैक्स बेनिफिट और डेप्रिसिएशन, दोनों का टैक्स बेनिफिट लिया था, डेप्रिसिएशन में कैश आउटफ्लो नहीं है, डेप्रिसिएशन में टैक्स बेनिफिट तो है, चलो लिखो, तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ टैक्स बेनिफिट ऑन एक्सपेंसेस एंड क्वेश्चन में कैश इनफ्लो नहीं है तो हम एंड नहीं निकाल वाला कैटेगरी का, ओके चलो तो सबसे पहले तो डेप्रिसिएशन फिगर फाइंड करना पड़ेगा, अब डेप्रिसिएशन कितना, कॉस्ट माइनस स्क्रैप, हाउ मच इज कॉस्ट, कॉस्ट कितना लिखा तुमने, 3.5 लाख लिखा ना, माइनस स्क्रैप, स्क्रैप कितना है इसका, बराबर है 60,000, सर लिखा है ये देखो, है ना 60, चलो 1000 डिवाइड बाय हाउ मेनी इयर्स, 5 इयर्स, बोलो कितना, 8,000 पर एनम, हमारा डेप्रिसिएशन आता है 50,000, करेक्ट, अभी मुझे उसका टैक्स बेनिफिट लेना है, मुझे डेप्रिसिएशन से क्या लेना देना, वो तो नॉन कैश आइटम है, क्या टैक्स का रेट क्या है देखो, व्हाट इज द टैक्स रेट, 50%, बराबर, तो 50% ऑफ 58,000, बराबर है 50% ऑफ 58,000, दैट कम्स टू व्हाट 20, ये तुम्हारा टैक्स बेनिफिट है, बराबर, अभी हमको क्या फाइंड आउट करना है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ टैक्स बेनिफिट, ईयर 1, 2, 5, वेट वेट, पहले टैक्स बेनिफिट कैलकुलेट करें, रुक, टैक्स बेनिफिट, हाँ 50% टैक्स रेट है, टैक्स रेट ऑफ एक्सपेंसेस प्लस डेप्रीज, ठीक है, सो 50% ऑफ एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस का टैक्स बेनिफिट आएगा, ओके ऐसा सब हमने किया हुआ है, कुछ पहली बार नहीं कर रहे हम, 39,500 प्लस डेप्रीसिएशन कितना है 20, नो डेप्रीसिएशन का टैक्स टैक्स बेनिफिट अलग से निकाल लिया, चलो ठीक है वापस लिख देता हूँ इधर 8,000, नो प्रॉब्लम, ये टैक्स बेनिफिट मैंने वापस ले लिया, चलो 58,000 प्लस 39,500 का 50%, मैंने उसको अलग से निकाल दिया, वापस लिख दिया मैंने, कोई बात नहीं, बोलो 48,750 हमारा पर एनम टैक्स बेनिफिट हुआ, ठीक है चलो तो ईयर 1, 5 टैक्स बेनिफिट लिखो 1000 को डिस्काउंट करो 3.7 तो तुमको तो उधर लिखा है एंड डिस्काउंटेड टैक्स बेनिफिट नहीं है,
greater than ₹1,07,760,180। ये तुमने डिस्काउंट करके ईयर जीरो पे लाया, ईयर का डिस्काउंट करके ईयर जीरो पे बराबर है। नाउ पॉइंट नंबर फोर, क्रैप है ना पॉइंट नंबर फोर। तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ क्रैप कितना है तुम्हारा, कितना था 60,000 था, लेकिन ये 60,000 तुमको मिलने वाला है लास्ट ईयर में। तो लास्ट ईयर का डिस्काउंटिंग फैक्टर देखो तुम क्या दिया हुआ है वो लेना, 0.621। बोलो कितना आते हैं, ट्राई करूं 0.621,000 7 हो गया तुम्हारा। ये समझो तुम्हारा ए है, दिस इज ये सी है और ये डी है, बराबर है। हमारा पीवी तो क्या होगा, हमारा पीवी तो क्या होगा, प्लस बी, ए इज एन आउटफ्लो, बी इज एन आउटफ्लो, ए इज एन आउटफ्लो, बी इज एन आउटफ्लो, करेक्ट। माइनस सी माइनस डी, ये टैक्स बेनिफिट है ना, ये वाला टैक्स बेनिफिट है, और ये भी तुम्हारा स्क्रैप वो भी बेनिफिट है। ए प्लस बी माइनस सी माइनस डी, बोलो कितना आता है, करो आंसर, व्हाट इज योर पी वी सी, टेल मी। कितना आंसर आ रहा है इसका, ए प्लस बी माइनस सी माइनस डी, करो। ₹50,000 + ₹149,705 - ₹184,760 - ₹37,778,682 क्या आंसर आता है, 26। तो अगर तुमने नया प्लांट खरीदा, नया मशीन खरीदा, तो उसका पीवीसीओ ये आता है। अभी हमको कंपेयर करना है विद मॉडर्नाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन से कंपेयर करना है, ठीक है, मॉडर्नाइजेशन से कंपेयर करना है। तो अभी ऑप्शन टू, मॉडर्नाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन ऑफ मशीन प्लांट इक्विपमेंट, जो पुराना इक्विपमेंट है उसको मॉडर्नाइज करते हैं, ठीक है। तो इसमें भी सेम ऐसे ही करना है, पॉइंट नंबर वन, जैसे नया इक्विपमेंट खरीद रहे हो वैसे तुम्हारा मॉडर्नाइजेशन का एक्सपेंस हो रहा है, देखो ना कितना खर्चा हो रहा है, तो नए मशीन के जैसा ही हो रहा है, वो नए मशीन के जैसे ही तुम्हारा खर्चा हो रहा है, कितना है, 1,40,000 है, देखो 1,40,000, इट कैन बी मॉडर्नाइज एट 1,40,000, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, राइट डाउन कॉस्ट ऑफ इक्विपमेंट के बदले तुम लोग क्या लिखोगे, कॉस्ट ऑफ मॉडर्नाइजेशन 1,40,000। ये खर्चा तुम्हारा कभी हो रहा है, स्टार्टिंग में ही, ईयर जीरो में, बराबर। अगर मॉडर्नाइजेशन किया तो तुम्हारा खर्चा क्या है देखते हैं, चलो राइट डाउन, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एक्सपेंसेस, हमारा खर्चा क्या होने वाला है, देखो ना क्या लिखा है, अगर हम मॉडर्नाइजेशन करते हैं तो ये तुम्हारा खर्चा है, देखो है ना कितना है, 70,500, इसको डिस्काउंट करते हैं तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एक्सपेंसेस 1,25, एक्सपेंसेस 70,500, तो डिस्काउंट करो,
चलो बोलो कितना आता है, कितना था 3.79 था ना, करो मल्टीप्लाई, सेवन एट टू सेवन सेवन वन करेक्ट, सेवन वन ओके और जीरो फाइन। फिर इधर भी टैक्स बेनिफिट, सी मॉडर्नाइजेशन ऑफ प्लांट इज एज गुड एज तुमने नया खर्चा किया, नया खरीदा, बराबर है, तो यहाँ पर भी डेप्रीसिएशन मिल रहा है, डेप्रीसिएशन मिलेगा ना हमको, इधर भी सैलवेज है, इधर भी स्क्रैप है, स्क्रैप यहाँ पर भी लेना पड़ेगा हमको, बराबर है, लेकिन पहले हम लोग उसका डेप्रीसिएशन का टैक्स बेनिफिट और एक्सपेंसेस का टैक्स बेनिफिट ले। चलो लिखो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ टैक्स बेनिफिट ऑन डेप्रीसिएशन एंड एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस की है? चलो पहले तो डेप्रीसिएशन कितना मॉडर्नाइज किया तो 1,40,000 खर्च, और इसमें भी सैलवेज है, सैलवेज दिया, सैलवेज इक्विपमेंट कुड बी सोल्ड फॉर 30,000 आफ्टर 5 इयर्स लिखा, ओके सो माइनस डिवाइड बाय 5 इयर्स, बोलो कितना आ रहा है डेप्रीसिएशन फिक्स, डेप्रीसिएशन कैलकुलेट द टैक्स बेनिफिट, टैक्स बेनिफिट ऑन डेप्रीसिएशन एज वेल एज एक्सपेंसेस, डेप्रीसिएशन तुम्हारा 22,000 है और वो एक्सपेंसेस कितना है ऊपर 70,500, चलो बोलो कितना आ रहा है ये, व्हिच इज दिस 70,500 46, चलो अभी काउंट कर लेते हैं, ईयर 1-5 को टैक्स बेनिफिट मिल रहा है पर एनम, पर एनम 46,200, डिस्काउंटिंग फैक्टर 0.7 3.79 एंड डिस्काउंटेड टैक्स बेनिफिट करेक्ट, चलो करो मल्टीप्लाई, वन सेवेंटी फाइव टू बराबर है, हो गया तुम्हारा आ गया ईयर जीरो पे, हाँ हम लोग क्या, चलो अभी नंबर फोर लास्ट पॉइंट स्क्रैप है ना, इधर भी प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ स्क्रैप कितना मिलने वाला है, 30,000 मिलने वाला है, बराबर है, और वो भी कौन से साल में मिलने वाला है, पांचवें साल में 0.61 30,000 बराबर है okay, चलो तो अभी ये तुम्हारा ए है, ई है, दिस इज सी टैक्स बेनिफिट और ये स्क्रैप करेक्ट, तो पॉइंट नंबर फाइव तुम्हारा पी वो क्या होगा, ए इज एन आउटफ्लो, बी इज एन आउटफ्लो, ये दो आउटफ्लो है, टैक्स बेनिफिट है इनफ्लो और डी तुम्हारा स्क्रैप है वो भी बेनिफिट है, बोलो कितना आ रहा है, बताओ ए प्लस बी माइनस सी माइनस डी, बोलो ब्लैक 1077 ओके चेक करो
करेक्ट, कंफर्म करो आंसर, कंफर्म द आंसर। फिर ओके, चलो अभी ऑप्शन वन एक्चुअली मैंने बोला ना करने का जरूरत ही नहीं है क्योंकि कॉमन ऑप्शन है दोनों के बीच में, लेकिन अभी नहीं बताऊंगा तो तुमको वर्किंग समझेगा नहीं, इसलिए एक बार कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो ये जो ऑप्शन वन क्या है, पुराने मशीन को कंटिन्यू कर, पुराने मशीन को कंटिन्यू करेंगे तो कोई कॉस्ट ऑफ द इक्विपमेंट नहीं, कोई इक्विपमेंट का कॉस्ट ही नहीं है। अगर पुराने मशीन को कंटिन्यू किया तो ये 120,000 का खर्चा होएगा बस, और उसका टैक्स बेनिफिट मिलेगा, उसका सैलवेज भी नहीं है, सैलवेज भी नहीं है, उसका WDV जीरो दिया है, देखो डेप्रिसिएशन भी नहीं है, देख कहाँ लिखा है बताए, देखो द कंपनी हैज टू इनकर एक्सेसिव मेंटेनेंस कॉस्ट ऑफ द इक्विपमेंट, आगे क्या लिखा है, इक्विपमेंट हैज अ जीरो WDV, दिख रहा है तुमको, तब पुराने मशीन को तुमने कंटिन्यू किया तो डेप्रिसिएशन नहीं है। कॉस्ट ऑफ द मशीन कहाँ से होएगा, मशीन तो पहले से ही पुराना है, अगर तुम पुराने मशीन को कंटिन्यू, जो नुकसान वाला है लेकिन फिर भी हम कैलकुलेट करेंगे क्या, तो तुम्हारा कॉस्ट तो वो फाइंड करने की कोशिश, अगर पुराने मशीन को कंटिन्यू किया तो तुम्हारा खर्चा आएगा साल का 120,000, स्क्रैप नहीं, डेप्रिसिएशन नहीं है, उसका टैक्स बेनिफिट नहीं, ये इसका टैक्स बेनिफिट मिलेगा, एक्सपेंस का टैक्स बेनिफिट, एक्सपेंस का तुमको टैक्स बेनिफिट मिलेगा। क्या कंपनी क्या करना चाहता है, या तो प्लांट को मॉडर्नाइज करना चाहता है या तो मशीन को बाय करना चाहता है, इन दो में से एक ऑप्शन है, बराबर है। तो अपना आंसर तो एक्चुअली मिल गया अपने को, वी हैव गॉट द आंसर, बट का जो सोल्यूशन होती है उसके हिसाब से जाते हैं। तो देखो अगर मैंने नया मशीन खरीदा तो ये मेरा PVC, नया मशीन खरीदा, मॉडर्नाइज किया तो ये मेरा PVC, तो क्या करना चाहिए, वैसे तो वैसे क्या करना चाहिए, मॉडर्नाइज करना चाहिए कि नया खरीदना चाहिए, मॉडर्नाइज करना चाहिए, वी शुड मॉडर्नाइज द प्लांट। एक काम करते पहले वो खर्चे का लिख देते, वो खर्चा कितना है तुम्हारा, 120,000 है ना, 120,000 है और एनम खर्चा 100,000, तो उसको जरा खर्चा कर लेते हैं, चलो राइट डाउन प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एक्सपेंसेस, ना एक्सपेंस होगा अगर मैं पुराने मशीन से कंटिन्यू करता हूं तो, जो करना नहीं अपने को, योर 125 एक्सपेंसेस 1,20,000 काउंटिंग फैक्टर 0.79 बराबर आएगा, ये 1,20,000 काउंटेड एक्सपेंसेस इज 450 करेक्ट, 450 फॉर 800 बहुत ज्यादा, उसका टैक्स बेनिफिट मिलेगा, हाँ इसका टैक्स बेनिफिट मिलेगा, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ टैक्स बेनिफिट, कॉस्ट ऑफ दी टैक्स बेनिफिट कितना है, 50%, उसका हाफ क्या है, 50% टैक्स बेनिफिट मिलेगा ईयर 125 टैक्स बेनिफिट 50%, उसका 50% कितना आएगा, 27,400 बराबर है, चलो उसको डिस्काउंट करो तो कितना आएगा, 0.79। अगर हम पुराने मशीन को कंटिन्यू करेंगे तो स्क्रैप नहीं, कॉस्ट ऑफ द न्यू मशीन, अरे पुराना मशीन है, कॉस्ट भी नहीं है, डेप्रिसिएशन भी नहीं है, खाली एक्सपेंस और उसका टैक्स बेनिफिट, बोलो कितना आएगा, ये डिस्काउंटेड टैक्स पॉइंट आ रही है, मैंने रॉन्ग लिखा, 50% ऑफ 1,20,000, ओ नो गलत गलत, 50% तो 1,000 का 0.79 27 बराबर है, ये आ रहा है, तो ये तुम्हारा ए है,
अगर मैं पुराने मशीन को कंटिन्यू करूँ तो मेरा पी वी क्या होगा, ए माइनस बी बराबर है पी। तुम नए मशीन से जाओगे, नए मशीन से तुम्हारा पी वी सी आता है 277,682। मॉडर्नाइज करोगे तो 213,277, ये सबसे कम है, और कंटिन्यू करोगे तो 227 आते हैं, ये 213 सबसे कम आ रहा है। देखो अरे कहीं समझो ये एकदम कम आ जाए तो हम ये भी रिप्लाई कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर भी हम कंसिडर कर सकते हैं, तो ठीक है फिर भी हम कंसिडर कर सकते हैं, इसलिए हमने कैलकुलेट किया ये, कहीं ये एकदम कम ना आ जाए। अगर ये एकदम कम आ जाए मतलब हम लोग क्या बोलेंगे, भाई तुम मॉडर्नाइज भी मत करो और तुम्हें ना रिप्लेस भी मत करो, नया मशीन भी मत खरीदो, इसी को कंटिन्यू करो, हम ऐसा भी बोल सकते थे। पुराना मशीन चल सकता है देखो ना, इसलिए तो उसका खर्चा दिया है 5 साल का, हाँ खर्चा ज़्यादा आ रहा है ऐसा बोल रहे हो, ठीक है चलो फिर लिखो, राइट डाउन, कंपनी शुड मॉडर्नाइज द प्लांट, कंपनी शुड मॉडर्नाइज द इक्विपमेंट, कंपनी शुड मॉडर्नाइज द इक्विपमेंट, कंपनी शुड मॉडर्नाइज द इक्विपमेंट एज पीवीसीओ इज लोएस्ट इन दिस ऑप्शन, एज पीवीसीओ इज लोएस्ट इन दिस ऑप्शन। बराबर है, ये कितना है तुमको 227,000 है, ये अगर बहुत कम आ जाता ना तो अपना आंसर शायद बदल जाता, अगर ये बहुत समझो ये कितना है मॉडर्नाइजेशन में कितना है 213,000 है, देखो 213,000, ये कितना है 227, ये ज़्यादा है, चलो ये ज़्यादा है ठीक, हम लोग मॉडर्नाइज करेंगे। सोचो अगर ये 227 के बदले 195,000 आता तो हम लोग क्या आंसर करते हैं, हम लोग क्या बोलते हैं पता है, पुराने मशीन को कंटिन्यू करो उसमें ही खर्चा कम है, कि मॉडर्नाइजेशन में भी 213,000 है और नए मशीन का तो बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये कैलकुलेट करना ज़रूरी था। होप यू अंडरस्टूड क्यों किया हमने कैलकुलेट, ठीक है तो दिस वॉज नेसेसरी टू कैलकुलेट, चलो फाइन। तो टेक दिस क्वेश्चन, इट इज क्वेश्चन नंबर 7, नंबर 7 इन योर स्टडी मटीरियल ऑन पेज 7.6। Read. LA Private Limited is planning to invest in a machinery that would cost 1 lakh. So now if you purchase the machinery, cost you 1 lakh. Net cash inflow from operations have been estimated ₹36,000 per annum for net cash inflow from operations. The cash inflow, 36,000 per annum. For company has two options for smooth functioning of the machine. One is service and another is replacement of parts. Company abhi machine kharidega aur machine ka life kitna hai, 3 saal lag raha hai, dekho cash inflow for operation 3 years likha hai na, 3 saal ka life hai uska. Hum machine ko service karwa sakte hain और दूसरा उसको रिप्लेस कर सकते, उसके पार्ट्स कुछ है वो रिप्लेस कर सकते। देखो इफ कंपनी ऑप्ट्स टू सर्विस अ पार्ट ऑफ द मशीनरी, इनका एक कुछ मेजर पार्ट होगा, जैसे फॉर एग्जांपल सम रेफ्रिजरेटर है या एसी, उसका कंप्रेसर होता है, कंप्रेसर इज द मेन पार्ट, वैसा कुछ तो ऐसा कोई पार्ट होगा, तो अगर हमने उसको सर्विस किया, इफ द कंपनी ऑप्ट्स टू सर्विस द पार्ट एट द एंड ऑफ ईयर 1 at ₹20,000 खर्चा करेंगे हम, इन सच अ केस स्क्रैप वैल्यू एट द एंड ऑफ द थर्ड ईयर विल बी 25,000, का स्क्रैप वैल्यू बढ़ जाएगा राइट, 25,000 बढ़ जाएगा क्या, 25,000 उसका स्क्रैप है। हाउएवर इफ द कंपनी डिसाइड नॉट टू सर्विस द पार्ट देन इट विल हैव टू रीच एट द एंड ऑफ ईयर 2 एट 30,800 एंड इन दिस केस मशीन विल वर्क फॉर फोर्थ ईयर ऑल्सो, और एक साल चलेगा मशीन, एंड गेट ऑपरेशनल कैश इनफ्लो ऑफ 36,000 फॉर द फोर्थ ईयर। देखो 36,000 तीन साल तो मिलने ही वाला है, तब दो ऑप्शन तुम्हारे पास क्या है, एक पार्ट है कंपनी, एक मशीन खरीद रहा है कंपनी,
एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है, कंपनी उस पार्ट को सर्विस करवा सकते हैं या उसको सर्विस भी कर सकते हैं। अगर हमने सर्विस किया, फर्स्ट ईयर के एंड में सर्विस करना पड़ेगा, 3 साल मशीन चलेगा, 25,000 का स्क्रैप मिलेगा। पार्ट को रिप्लेस किया, पार्ट की बात हो रही है, पार्ट वो पार्ट को सर्विस किया, पार्ट को रिप्लेस किया, पार्ट को रिप्लेस किया ना तो मशीन और एक साल चलेगा, कितना साल चलेगा, 4 साल चलेगा, चौथे साल में हमको कैश इनफ्लो मिलेगा 36,000 और चौथे साल में स्क्रैप भी मिलेगा 18,000। अज्यूमिंग कॉस्ट ऑफ कैपिटल 10% इग्नोरिंग टैक्सिंग टैक्सेशन डिटरमाइन द परचेज ऑफ दिस मशीनरी बेस्ड ऑन एनपीवी ऑफ इट्स कैश फ्लो। मशीन खरीदना है, मशीन खरीदना है, मशीन खरीद के उसको हम रिस्क करेंगे एक साल के बाद, कि मशीन खरीद के उसको एक साल के बाद हम पार्ट को रिप्लेस समझो, दोनों में नेगेटिव आ गया तो हम बोल देंगे मशीन ही मत खरीदो। क्वेश्चन समझा, हमको मशीन खरीदना है, मशीन खरीद के पार्ट को सर्विस कर सकते हैं, मशीन खरीद के पार्ट को रिप्लेस कर सकते हैं, दोनों में एनपीवी निकालते हैं। अगर एनपीवी दोनों में पॉजिटिव है तो देखते हैं किधर ज्यादा पॉजिटिव है, जो पॉजिटिव ज्यादा होगा रिप्लाई वो एडवाइस करना कि भाई खरीद के तुम पार्ट को रिप्लेस करो या खरीद के तुम पार्ट को सर्विस करो, जो भी एडवाइस देना। एनपीवी निकालना पड़ेगा पहले, मैंने क्या बोला, दोनों में सर दोनों में नेगेटिव आ गया तो हम लोग बोल देंगे मत खरीदो, मशीन ही मत खरीदो, बराबर है। मशीन खरीदने के बाद दो ऑप्शन है, खरीदना है अभी सोचा नहीं हमने, खरीदा नहीं अभी तक, सोच रहे हैं। इफ द सप्लायर गिव्स अ डिस्काउंट ऑफ 10,000 फॉर परचेसर, बाद में सोच, ये लास्ट में देखेंगे, एडिशनल क्वेश्चन पूछ तो बाद में करते हैं। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, दो ऑप्शन क्या है, नंबर वन इफ मशीन इज परचेज एंड सर्विसिंग इज डन, पार्ट इज सर्विस्ड, फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। चलो स्टार्ट, आई होप नीचे कुछ लिखा नहीं है। डिस्काउंटिंग, हाँ डिस्काउंटिंग फैक्टर दिया, चार डेसिमल दिया है, देखो चार डेसिमल लेना, क्वेश्चन में दिया है वो लेना, जो डिस्काउंट जो क्वेश्चन में दिया। तो ओके, सो ऑप्शन वन हमारे पास परचेज ऑफ सर्विस ऑफ पार्ट, ओके, सर्विस ऑफ पार्ट क्या, एंड सर्विस है मतलब सर्विस करेंगे तो पूरे मशीन का ही करेंगे, पार्ट का क्या करेंगे, एंड सर्विस, परचेज ऑफ मशीन एंड सर्विस। चलो अभी सबसे पहले इसके अंदर आउटफ्लो इनफ्लो ऐसे ही करना, नॉर्मल सम, लेकिन थोड़ा सा अलग क्वेश्चन और कुछ नहीं, आउटफ्लो कॉस्ट ऑफ दी मशीन, कॉस्ट कितना, इनफ्लो तो मैं 3 साल है, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर थर्ड ईयर, लेकिन अगर तुम पार्ट को सर्विस करोगे तो ईयर वन में खर्चा है, देखो ईयर वन में तुमको हर साल कैश इनफ्लो कितना मिल रहा है, 36,000 मिल रहा है, ईयर वन में तुमको 20,000 का खर्चा है, देखो एट द एंड ऑफ ईयर वन कंपनी ऑप्ट टू सर्विस अ पार्ट एट द एंड ऑफ द ईयर वन 20,000 इन सच केस, ठीक है, एंड स्क्रैप वैल्यू एट द एंड ऑफ थर्ड ईयर इज 25,000, तो 20,000 का खर्चा आएगा, तब ईयर वन में 36,000 नहीं आएगा तुमको, यहां पे मैं लिखता हूं ईयर वन का, ईयर वन का ब्रैकेट में लिखता हूं 36,000,
थाउजेंड इनकम आएगा लेकिन 20,000 का खर्चा हो जाएगा, 16,000 मिलेगा ईयर वन में कैश इन, ईयर टू का हमको 36,000 मिलेगा, ईयर थ्री का हमको 36,000 मिलेगा एंड ईयर थ्री में स्क्रैप सालवेज, सालवेज कितना मिलेगा 25,000। सर डेप्रिसिएशन तुमको टैक्स इग्नोर करने को बोला है ना, तो डेप्रिसिएशन लेके क्या करेंगे हम, डेप्रिसिएशन। और अगर टैक्स ही नहीं है तो डेप्रिसिएशन बारे में सोच जरूरत ही नहीं है, काउंट करेंगे दोनों थर्ड ईयर है, दोनों थर्ड ईयर का है देखो करो, तो भी तुमको दिया है कि तुमको वहां दिया है डिस्काउंटेड कैश इन बराबर, और मुझे इसका पीवीआई बताओ। चलो करो, अगर हम पार्ट को सर्विस करवाते हैं तो 20,000 का खर्चा होगा ईयर वन में, तो ईयर वन में 36,000 माइनस 20,000 हो जाएगा, है ना। चलो बोलो क्या आंसर है, करो सॉल्व। डिस्काउंटिंग फैक्टर वही लेना जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, डिस्काउंटिंग फैक्टर वही लेना जो क्वेश्चन में दिया हुआ है। ओके चलो, पीवीसीआई मिल चुका है, पीवीसीआई वी हैव गॉट, पीवीसीआई हमको मिल रहा है 90,125। चलो तो थर्ड पॉइंट एनपीवी निकाल लो। चलो तो क्या आता है, पीवीआई माइनस तो नेगेटिव आ रहा है, कमिंग नेगेटिव, हाउ मच नेगेटिव आ रहा है देखो, 90,125 है ना, 9,875 करेक्ट, यू आर गेटिंग अ नेगेटिव आंसर। ओके तो एक बात तो कंफर्म है कि हम अगर मशीन खरीदते हैं तो पार्ट को सर्विस तो नहीं करवाएंगे पक्का, तब मशीन खरीद के एक साल के बाद सर्विस करवाने में हमने देखा है नुकसान ही है, तो इतना तो कंफर्म है कि मशीन खरीदना है और सर्विसिंग तो नहीं करना कंफर्म। चलो अभी आगे देखते हैं, मशीन खरीद के अगर वो पार्ट को रिप्लेस किया तो फायदा हो रहा है, लेट अस चेक नाउ ऑप्शन टू। देखो ऑप्शन टू, परचेज ऑफ मशीन, purchase of machine and replace the part है ना, replace the part। चलो देखते हैं इसमें हमारा आंसर क्या आता है, इसमें हमारा आंसर क्या आता है देखते हैं। चलो इसमें तुम्हारे आउटफ्लो में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं, आउटफ्लो में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है इसको नॉर्मल वन लिख दे, तुम्हारा आउटफ्लो, आउटफ्लो में क्या फर्क पड़ेगा, आउटफ्लो पीवीसीओ तुम्हारा वही रहने वाला है 1,00,000, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मशीन का कॉस्ट तो वही रहेगा। चलो अभी तो लिखता हूं मैं,
इनफ्लो में ईयर वन टू अगर तुमने पार्ट को रिप्लेस किया तो तुम ईयर वन में तुमको मिलेगा 36,000, ईयर टू में तुमको मिलेगा 36,000, ईयर थ्री में भी 36 नहीं, ईयर थ्री में खर्चा हो रहा है, ईयर थ्री में खर्चा हो रहा है। तो ये पार्ट को कभी रिप्लेस करने वाले हो, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर कभी बोले, ईयर टू के एंड में, सॉरी ईयर टू के एंड में बोला है, तो 36,000 माइनस 30,800 ईयर टू के एंड में, तो यहाँ पे ईयर टू के एंड में तुमको मिलेगा 36,000 माइनस 30,000 तो तुम जाएगा 5,200 मिलेगा टू के एंड, उतना ही बचेगा, यू विल गेट 36,000, लेकिन प्लांट में खर्चा हो जाएगा, इक्विपमेंट एक्स्ट्रा कुछ खर्चा होने वाला है पार्ट में, मतलब मेंटेनेंस हो गया, रिपेयर्स मेंटेनेंस हो गया, ठीक है। और थर्ड ईयर में फिर से तुमको 36,000 मिलेगा और एक साल और चलने वाला है मशीन, तो 36,000 यहाँ, ठीक है। और चौथे साल में सैलवेज मिलेगा, वो अलग, सैलवेज कितना है, आई थिंक 18,000, करेक्ट मी रॉन्ग, डिस्काउंटिंग फैक्टर वहाँ जो दिया है वो लेना, तुम उधर जो दिया है वो तुमको लेना है, एंड टेल मी व्हाट इज, चलो करो, आई एम वेटिंग फॉर द आंसर, करो, ओके। तो यू आर गेटिंग, सब लोग आंसर दे रहे हैं, काउंटिंग फैक्टर चार डेसिमल लिया सबने, बराबर है, फोर डेसिमल, काउंटिंग फैक्टर फोर डेसिमल, और आंसर आता है 1009, करेक्ट है, ठीक है, विवेक चेक कर भाई, NPV और आप PVCI माइनस, बराबर है, PCI तुमको मिला 1 लाख और PVCO तुम्हारा 1 लाख है, सो यू आर गेटिंग अ प्रॉफिट ऑफ NPV ऑफ 950, ओके okay, चलो आगे बढ़े। तो कौन से ऑप्शन में जाएंगे, ऑब्वियसली ऑप्शन टू, ऑप्शन वन तो सवाल ही नहीं, ऑप्शन वन में तो नेगेटिव एनपीवी है, राइट डाउन, कंपनी शुड गो विद ऑप्शन टू, कंपनी गो विद ऑप्शन टू, दैट इज शुड परचेज द मशीन the part and replace the part, okay, चलो अभी सुनना,
और एक पॉइंट कुछ पूछा है क्वेश्चन में, देखो क्या लिखा है, इफ द सप्लायर गिव्स अ डिस्काउंट ऑफ 10,000 फॉर परचेज व्हाट वुड बी योर डिसीजन। अगर सप्लायर ने 10,000 का डिस्काउंट दिया, मतलब तुम्हारा जो मशीन 1,00,000 का है, बराबर है, 1,00,000 का मशीन कितने का हो जाएगा, 90,000 का हो जाएगा, तुम्हारा एनपीवी बढ़ जाएगा बाई 10,000 इन बोथ द केसेस, है ना। अगर समझो उसने डिस्काउंट दिया, राइट, अगर उसने डिस्काउंट दिया, कितना डिस्काउंट दे रहा है वो, 10,000 का डिस्काउंट दे रहा है, तुम्हारा एनपीवी क्या हो जाएगा, यहाँ पे नेगेटिव एनपीवी था तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, पीवीसीओ कम होएगा तो एनपीवी बढ़ेगा ना। अरे अगर ये 10,000 से भी बढ़ गया तो भी तुम्हारा एनपीवी तो इधर कम ही आने वाला है, इधर तो एनपीवी और बढ़ेगा, तब ऑप्शन टू में ही जाना है अपने को, वो कंफर्म है, आंसर इज नॉट गोइंग टू चेंज। क्वेश्चन क्या लिखा है देखो, व्हाट वुड बी योर डिसीजन, अरे इट विल नॉट चेंज, विल नॉट चेंज, आंसर इज गोइंग टू रिमेन सेम। अगर 10,000 तुम्हारा पीवीसीओ कम होता है तो दोनों में कम होएगा ना, तो दोनों में तुम्हारा एनपीवी 10,000 से बढ़ेगा, तो आंसर तो अपना वही रहने वाला ऑप्शन टू। राइट, इफ द सप्लायर ऑफर्स, इफ द सप्लायर ऑफर्स अ डिस्काउंट, द सप्लायर ऑफर्स अ डिस्काउंट ऑफ रुपीज 10,000 देन इन बोथ द ऑप्शन, then in both the options PVCO will NPV will increase by 10,000, hence Our decision to go with option 2, not change. Hence, our decision to go with option 2, not. Okay. The question number 8. Okay, on page number 7.70 in your study material. Navjeevani Hospital is considering to purchase a machine for medical projectional radiography which is priced at 2,00,000. So we are planning to purchase a machine. The projected life of the machine is 8 years and has an expected salvage of 18,000 at the end of 8th year. Salvage value at the end of the 8th year is 18,000. Annual operating cost of the machine 22,500 annual operating expected to generate revenue of 1,20,000 per year sales for 8 years. So it will be having a revenue of 1,20,000 per annum, that is sales and expenses of 22,500. Presently, hospital is outsourcing the radiography work to its neighbor test center and is earning a commission income of 36,000 per annum. So at present what is happening, whatever the work of radiography hospital is getting, hospital usko outsource kar deta hai, outsource kar deta hai matlab kisi aur ko de diya kaam aur usme se apne ko commission milta hai. To agar humne apna khud ka radiography ka machine kharid liya to wo commission band ho jayega, कमीशन तुम्हारा इनकम, वो इनकम पे हम लोग टैक्स भी भरते हैं, लेकिन 36,000 नेट ऑफ टैक्सेस है, मतलब टैक्सेस के बाद है वो, तो बिफोर टैक्स कितना होगा वो देखना पड़ेगा, बिफोर टैक्स इनकम क्या है हमारा वो देखना पड़ेगा, 30% अपना टैक्स है देखो, मतलब अगर 100 रुपया हम कमाते हैं, 30 रुपीज टैक्स है तो 70 रुपीज हमारे पास बचता है, तो ये नेट ऑफ टैक्सेस है 36, करेक्ट। तो व्हाट इज दी कमीशन इनकम बिफोर टैक्स, कितना आएगा ये 70,000, ये 36,000 तुम्हारा 70% है, ठीक है, कितना आएगा ये 36,000, कितना आ रहा है बोला, व्हाट इज बिफोर टैक्स,
1 समथिंग आता है, कितना आता है देखो बताओ मुझे, 31,428 बिफोर टैक्स, उसके पर 30% टैक्स माइनस करके हमारे हाथ में 36,000 आता है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, जो भी रेडियोग्राफी का काम आता है हॉस्पिटल में वो उसको आउटसोर्स कर देता है, आउटसोर्स करता है मतलब किसी और को दे देता है, बाजू में कोई है उसको दे देता है, भाई तू कर चल, और वो उससे हमको कमीशन मिलता है। अगर हमने हमारा खुद का रेडियोग्राफी का मशीन ले लिया तो क्या होगा, हमको रेवेन्यू मिलेगा, लेकिन हॉस्पिटल में जो भी रेडियोग्राफी का काम होगा वो हम लोग करेंगे, तो वी विल गेट रेवेन्यू 1,20,000 मिलेगा और एनम मिलने वाला है, लेकिन वो कमीशन बंद हो जाएगा ना, फिर ये अपना नुकसान हो जाएगा। कितना कमीशन बंद हो जाएगा, 36,000 आफ्टर टैक्स और 51,000 हाउ मच यू सेड, 428 या 429, दैट इज बिफोर टैक्स, 429 लिखते हैं, ठीक है। एनालाइज वेदर इट शुड बी प्रॉफिटेबल टू फॉर द हॉस्पिटल टू परचेज द मशीन and give your recommendation and you have to choose NPV method. NPV positive है तो हाँ बोलेंगे, negative है तो ना बोलेंगे, और क्या। And profitability, सबसे पहले NPV method से ही शुरू करते हैं। Question number from your study material, first 7 points. Outflow, cost of the machine, cost of the machine, what is the cost of the machine, okay, machine cost is this is your PV, your PV, then inflow, how many years for the machine, many years, 8 years, year 1 to 2 I will get, but in the 8th year there is salvage, there is scrap, don't forget. How much is salvage? Salvage is 18, salvage is 18,000, correct. Straight line method depreciation, salvage is 18, this depreciation cost 2 lakhs minus 18,000 divided by number of years, I'll get depreciation. So cash inflow we need to calculate, and I will get that. This will be your PVI, and if NPV is positive, we will say company should go for this project. Company should go for this machine. Okay. So now let us calculate cash inflow. Calculation of we have sales per annum, how much is the sales per annum, see revenue 1,20,000, correct, then less operating cost, operating cost, how much is the operating cost you are given, correct, and we are going to lose commission income, loss of, loss of commission income before tax, you are writing, you are writing before tax, remember. So actually 36,000 is net of taxes, 70%, 70%, so divide by 70 into 100, so divide by 70 100, so I have to divide this by 70 and into 100. Make it 100%, so 1,420, my loss, there is a loss of commission income, but 36,000 net of taxes, so from 51,429, if you deduct 30%, you are getting 36,000, 51,429 into 30% you minus, you will get 36,000, correct, okay. Now, so this is the loss of commission income. So here it is net profit before depre and tax. How much? Okay, how much it is? $1,930. Fine. How much it is? $190. You are deducting. You have to less
we are getting 46,471. Come on, less depreciation. Less depreciation. How much? Less depreciation. How much it is? 46,000. Sorry, depreciation cost. Cost is how much? 2 lakhs, no? And salvage is 8,000. Come on, tell me. What is the depreciation figure? Tax minus 18,000. Divide by 8. 22,750 your depreciation. So I'll get net profit before tax. How much? Say, what is your net profit before tax? $23,231. Tax rate of 30% now. Tax 30%. Come on. Tax 30%. One. That 30.996. So what is your net profit after tax? Tell me. Net profit after tax 16,325. Okay. 16,325 is your net profit after tax. Again, you add back depreciation of 20,750. Add up. I will get my cash inflow per annum. Post cash inflow per annum. 39,075. Okay. 5. Done. 39,075. 39,075. So, right over here. Okay, you have to discount. Discounting factor you are given, no? Yeah, you are given. You have to add this now. On your calculator, add up. For 8 years, tell me what you are getting. For 8 years. And for 8th year, it is 0.467. You have salvage. So for salvage, you are going to use 0.46 for salvage. Okay, and 8 years cumulative. Write down. 8 years cumulative. Can I batao? Ka total karna 5.34. 5.34 aata hai. करो मल्टीप्लाई करो गिव मी पीवीसीआई फाइनल पीवीसीआई फिगर बताओ चलो फाइनल पीवीसीआई फिगर मुझे बताओ फाइनल पीवीसीआई फिगर हमको मिल रहा है 2,16,832 ओके पीवी वो 2 लाख है और पीवी क्या है तुमको 2,16,000 2,16,832 तो स्टेप नंबर 3 और एन राइट डाउन एनपीवी व्हाट 16,832 पीवी 16,832 एनपीवी आता है ला ओके 16,832 क्या आता है तुम्हारा एन चलो डन अभी क्वेश्चन में कुछ पूछा है क्या तुमको देखो क्वेश्चन में क्या कुछ बोला है गिव योर रिकमेंडेशन एनपीवी पॉजिटिव राइट डाउन एज एनपीवी इज पॉजिटिव एज एनपीवी इज पॉजिटिव कंपनी शुड परचेज द मशीन एज एनपीवी इज पॉजिटिव लिखो सजेशन मांगा है तुमसे
As NPV is positive, company should purchase the machine. As NPV is positive, company should purchase. Correct? Okay. बाद में profitability index भी calculate करने बोला है, वो तो simple. How to do that? 1 and 2, 1 हो गया हमारा, अभी 2. That was the first part we did. पर लिख देना first part, this is first part. Right? और ये second part. चलो. Profitability index, PVCI upon PVC करो तुम. PCI PVC है तुम्हारे पास. PCI upon PVC. PCI कितना है तुम्हारा? 2,16,832 upon PVC हो 2 लाख. 2,16,832 upon 2 लाख. कितना है? 1.08 लिखता हूँ. तुम्हारा PI 1 से ज़्यादा है. PI is 1, more than 1, right? So we can definitely recommend this, right? As NPV is positive, sorry, as PI greater than 1, as PI greater than 1, as PI greater than 1, is recommended to purchase the machine. Recommended to purchase. Okay. Now this is an important question. ये question तुम्हारे study material में नहीं है, लेकिन ये question में ना, ये exam में आया हुआ समय, past paper का समय, पुराना समय है, पुराना समय, लेकिन इसके अंदर है एकदम सिंपल. लेकिन क्या किया इंस्टीट्यूट ने, कॉस्ट ऑफ कैपिटल और कैपिटल बजटिंग को मिक्स. कैपिटल बजटिंग मतलब अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन, कॉस्ट ऑफ कैपिटल और कैपिटल बजटिंग को है. सिंपल सा क्वेश्चन, ऐसा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट है. ओके, तो चलो इसको करते हैं. पढ़ो एक बार क्वेश्चन में क्या लिखा है, पढ़ो. एंड ऑल इक्विटी फाइनेंस कंपनी, ऑल इक्विटी फाइनेंस कंपनी, 100% इक्विटी फाइनेंस कंपनी है, मतलब इसमें डेट नहीं है, खाली इक्विटी है. करंट मार्केट प्राइस ऑफ द शेयर इज 180. इट हैज जस्ट पेड अ डिविडेंड ऑफ 15 रुपीज पर शेयर. तो लास्ट डिविडेंड कंपनी ने पे किया होगा, लास्ट डिविडेंड 15 रुपया. तो दिस इज डीज, दिस इज वॉट डीज. Now, D0 और expected future growth rate 12%. तब 12% पे grow करेंगे हम. Currently it is evaluating a proposal requiring funds of 120 lakhs. Okay, with annual inflows of 10 lakhs for 3 years. Okay, so company is considering a project where company wants to invest 20 lakh rupiah invest करना है. और पर एनम कैश फ्लो कितना है? पर एनम कैश फ्लो कितना है? 10 लाख रुपया. क्वेश्चन क्या है? फाइंड आउट एनपीवी. इतना सिंपल क्वेश्चन है, आउटफ्लो इनफ्लो एनपीवी. लेकिन सर प्रॉब्लम क्या है? आउटफ्लो क्या है तुम्हारा? 20 लाख. इनफ्लो क्या है? इनफ्लो है तुम्हारा 10 लाख रुपया पर एनम फॉर 3 ईयर. प्रॉब्लम वो नहीं है, प्रॉब्लम ये है कॉस्ट ऑफ. लोग ने एनपीवी इतनी बार कैलकुलेट किया, बराबर है, तो हमने कैश फ्लोस को डिस्काउंट किया एट कॉस्ट ऑफ कैपिटल. सीओसी पे डिस्काउंट किया हम लोग ने, बराबर है, सीओसी पे डिस्काउंट किया और एनपीवी फाइंड किया हमने. सीओसी पे डिस्काउंट किया और एनपीवी, बराबर है. चलो तो अभी सीओसी मिसिंग है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल मिसिंग है, तो सीओसी हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा. अच्छा, सीओसी क्या है? अगर तुमको ये 20 लाख रुपया, ये पूरा 20 लाख रुपया लोन लेने वाले हो, तो तुम्हारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल केडी. अगर ये पूरा का पूरा 20 लाख इक्विटी से अरेंज करने वाले हो तो के ही होता है. अगर ये 20 लाख में से थोड़ा डेट है, थोड़ा इक्विटी है, तो अपना WACC. कैपिटल बजटिंग के चैप्टर में हमको कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो दिया होता है हर. इस क्वेश्चन में नहीं दिया है, इस क्वेश्चन में हमको कैलकुलेट करना है. ये एकदम सिंपल क्वेश्चन है. तो क्या लिखा है? फाइंड आउट द एनपीवी इफ इट इज फाइनेंस फ्रॉम रिटेन अर्निंग. मतलब अगर ये 20 लाख रिजर्व में से यूज किया तो हमको के आर यूज. के आर नंबर टू,
If it is financed by issuing fresh equity at market price with a flotation cost of 5% of the issue price. तो मतलब अगर इक्विटी शेयर इशू किया तो फ्लोटेशन कॉस्ट आने वाला है, तो दो है हमारा। चलो पहले रिटेन्ड अर्निंग की बात करें, के ई के आर सेम होता है, के ई और के आर सेम होता है, बट देर आर एक्सेप्शन। एक्सेप्शन तो यही है कि फ्लोटेशन कॉस्ट होगा तो के ई के आर अलग है। चलो पहले तो हम लोग के आर करते हैं फर्स्ट वाला पार्ट। तो क्वेश्चन में कुछ खास दम नहीं है वैसे तो, एक्स्ट्रा क्वेश्चन ठीक है। सबसे पहले आउटफ्लो, फर्स्ट पार्ट क्या है, इट इज फाइनेंस फ्रॉम रिटेन अर्निंग नंबर वन। ठीक है, तो आउटफ्लो कितना है 20 लाख, राइट नो, फर्स्ट वन एंड अर्निंग राइट। आउटफ्लो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट हाउ मच, दिस इज योर पी करेक्ट, द पीवी आर एट योर, देन इनफ्लो हाउ मेनी इयर्स, वी हैव थ्री, ऑल थ्री इयर्स फिगर्स आर सेम, यस दे आर सेम, सो आई कैन राइट लाइक दिस, कैश इनफ्लो। Discounting factor, we discount at C. And normally this cost of capital is given in the question, this time not given. This is what you have to calculate. How much is cash inflow per annum? It is 10. Given 10 lakhs. And I have to discount. I have to discount at what rate? C rate, which I have to calculate. Okay. Now, what is this cost of capital? If this 20 lakhs is financed by debt, then this is KD. If this 20 lakhs is financed by equity, then this is KD. If this 20 lakhs is financed from reserves, reserves use karne wale iske liye, to idhar KR likhenge hum. Ki hamare question mein, idhar reserves use karne wale, KR calculate karenge, theek hai? Chalo, to calculation of KR. KR aur KE same hai, except for flotation cost. To isme to flotation cost hai hi nahi. फर्स्ट वाले पार्ट में कहाँ है, राइट? के आर का फॉर्मूला क्या आएगा, डी वन अपॉन पी रेट प्लस द करेक्ट। तो हाउ मच इज डी वन, तुमने लास्ट डिविडेंड देखो, जस्ट पेड, तो ये लास्ट डिविडेंड 15 रुपये, उसमें ग्रोथ रेट ऐड करना पड़ेगा, ग्रोथ रेट कितना है 12% है, देखो 12% है बराबर, के ही हमको फाइंड करना है। व्हाट इज द करंट शेयर प्राइस, 180 रुपये है ना, 180 रुपीज। तो अपना आंसर आएगा डी वन, डिविडेंड कितना है तुम्हारा, अरे 15 रुपया, 15 रुपया प्लस 12% ऑफ 15 डिवाइड बाय नीचे पी, तो 180 इंटू प्लस द ग्रोथ रेट ऑफ 12%, ये 12% ग्रोथ अलग से ऐड करोगे, इसका आंसर बताओ, चलो सॉल्व करो इसको। हम जो गेटिंग टोटल आंसर, टोटल आंसर कितना मिल रहा है हमको, टोटल फाइनल आंसर, ट्वेंटी वन पॉइंट थ्री थ्री मैं लिखता हूँ, चलो यहाँ 21.33 क्या है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ 21.33 ठीक है, 21.33 कैसे मिलेगा, 1 डिवाइड बाय, क्यूमुलेट करना है ना हमको, 1 डिवाइड बाय 1.2133, 1 डिवाइड बाय 1.2133 फॉर 3 इयर्स, टेल मी द क्यूमुलेटिव, कम ऑन टेल मी द क्यूमुलेटिव फिगर, करो कैलसी में 3 साल का क्यूमुलेटिव, 1 डिवाइड बाय 1.2133 What are you getting cumulative? 2.063. Okay. 0.06. Just multiply 10 lakhs into this. So it will be 20,60,000. No? Correct? So if you multiply, you are getting 20,63,000. Done?
your NPCI minus P, so you are getting 6. You are getting 6 as your N. कि तुमको आ रहा है 60. करेक्ट, डन. चलो आगे बढ़ते हैं. अभी सेकंड वाले पार्ट में देखो, ध्यान से देखना सेकंड पार्ट. नाउ राइटिंग विद से ब्लैक पेन, ये सेकंड पार्ट है. तुम देखो इधर क्या लिखा है. सेकंड पार्ट में क्या है, सेकंड पार्ट में है इधर इशूइंग फ्रेश इक्विटी एट मार्केट विद अ फ्लोटेशन कॉस्ट ऑफ 5% ऑफ द इशू प्राइस. ठीक है, तो मार्केट प्राइस फ्लोटेशन कॉस्ट 5%, मतलब यहाँ पे खाली फ्लोटेशन कॉस्ट एक्स्ट्रा आने वाला है, बाकी तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है. तो इधर तुम लोग क्या करोगे, इधर है ना, इधर बाकी सब सेम रहने वाला है. यहाँ पे तुम्हारा फ्लोटेशन कॉस्ट आएगा 5%, तो 5% ऑफ 180, तो ये के ही चेंज होगा, ये चेंज होने वाला है ऑब्वियसली. तो PVCI चेंज होगा एंड योर NPV इज गोइंग टू चेंज ऑब्वियस. करेक्ट, बाकी सब सेम रहने वाला है. बाकी सब मतलब क्या, चेंज हो ही गया सब कुछ. करेक्ट, ठीक है. तो तुम्हारा ग्रोथ रेट कितना परसेंट है, 5% है. नहीं नहीं सॉरी, फ्लोटेशन कॉस्ट कितना है तुम्हारा, 5%, 5% ऑफ द इशू प्राइस, इशू एट मार्केट प्राइस 180. तो 180 का 5% माइनस करो. चलो करो, टेल मी व्हाट यू आर गेटिंग न्यू KR. KR के बदले इधर KE होएगा ना, यहाँ पे KE लिखोगे तुम, KE. चलो करो, टेल मी व्हाट यू आर गेटिंग. क्या मिलता है हमको, KE. चलो आई एम वेटिंग, आई एम वेटिंग. करो, मैं कर वेट कर रहा हूं. ओके okay, चलो तो तुम्हारा आंसर इधर आता है, यहाँ तुमको आंसर मिल रहा है 21.8. ठीक है, तो इधर तुम लोग लिखोगे 21.8%. PVCI कितना मिल रहा है, नया PVCI बोलो, द न्यू PVCI फिगर व्हाट यू आर गेटिंग. न्यू PVCI फिगर व्हाट यू आर गेटिंग, गेटिंग 20 lakh 40, right? What is your NPV? 48. For NPV, done. So just we are supposed to calculate NPV. और कुछ पूछा ही नहीं है, खाली NPV निकालने को बोला है. देखो, find out NPV. Okay.